दोस्तों पहले ये वीडियो देखो फिर इसके मस्ती भरे कमेंट पढ़ेंगे। लेट्स गो। 15 तारीख को तू पहचानेगा कि डर क्या होता है। 20 तारीख को पब्लिक को पता चलेगा कि तेरा टक्कर लेने वाला कोई मर्द आया है। 25 तारीख को लोगों के मन से तेरा खौफ खत्म हो जाएगा और पहली तारीख को तू फिनिश है। मास। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन तेरे शरीर में मांस तो है ही नहीं। सही बात है। मांस नहीं, हड्डियों का ढांचा। एक और मुट्ठी फिर दुनिया से छुट्टी। भाई टाइम पे दवाई लो, आप ठीक हो जाओगे। बात तो सही है। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले।